हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पापा जी टेक्नो। तो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं वन प्लस नोट 4 के बारे में। और देन दोस्तों, आज का टॉपिक होने वाला है लॉकिंग डिवाइस साउंड। देन आपके फ़ोन में जब भी आप अपने फ़ोन को लॉक करते हैं तो हमें एक साउंड आता है, तो उस साउंड को हम बंद कैसे करेंगे। तो वीडियो भी बने रहिएगा। और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। तो देन हम अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करेंगे। देन सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ हमें एक ऑप्शन शो हो रहा है साउंड इन वाइब्रेशन, तो टैप करेंगे। एंड टैप करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे और यहाँ हमें ऑप्शन शो होता है मोर साउंड वाला, तो इसको टैप कर देंगे। देन टैप करने के बाद हमें यहाँ कुछ ऑप्शन शो हो जाते हैं। तो हमें यहाँ पे एक ऑप्शन शो हो रहा होगा लॉक स्क्रीन साउंड। जैसे कि हम अपनी स्क्रीन को लॉक करेंगे तो यह साउंड टिप एक साउंड आता है, तो इस बटन को ऑफ कर दीजिए। और देन आप अपने फ़ोन को जब भी ऑफ़ करेंगे तो आपका लॉक साउंड जो होता है वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, यह था आज का टॉपिक। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।